हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल फंटास्टिक नवरयान। सो गाइस, आज की वीडियो में हम लोग जाने गए हैं रेस कोर्स पार्क, जहाँ पे हम लोग बोट चलाएंगे, काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करेंगे। स्टिक अराउंड टू द वीडियो, लाइक एंड सब्सक्राइब। लेट्स गेट इनटू द वीडियो। We have now arrived in रेस कोर्स पार्क। तो अब हम लोग जाने गए हैं, अब बोट चलाने। लेट्स गो। गोरी बोट्स उधर वहाँ जा रहे हैं हम लोग। हम इस बार बैठेंगे पैडल वाली बोट में, मोटर बोट में नहीं इस बार, वो मोटर बोट। वेव एकदम आई है। हम उधर चलते हैं। डर लग रहा है मुझे। हम उधर चलते हैं ना, लेट्स गो। उस तरफ चलते हैं। हमें तो अपनी कश्ती छोड़ी हुई, जहाँ मर्जी जाती फिरे। और और देखो गाड़ी कैसे हिल रही है। वाओ, मैं काफी पूरी जोर कर रहा हूँ, तेज करने के तेज नहीं हो रही। तुम तेज नहीं करो, तुम बस आसा वो आगे। हम एक दफा फिर वेव से जा ओह नो, थोड़ा तेज चलना पड़ेगा। मैं आगे अजय ओह ओह, नहीं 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 नहीं। पिक्चर लो। चलो चलो नहीं चलो कुछ होता, पिक्चर लो। पिक्चर क्यों है नहीं। हमारी सारी कश्ती आगे पीछे होगी। बाय बाय। ध्यान दे, आजा लेट्स गो। आगे से बोल देना। वेव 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 वेव, फील हो रहा है। फील यस आई कैन फील दैट। वो खेले वहाँ टेनिस। कितनी स्मेल है इसकी, इस बोट की। ये हमारे बहन भाई। हेलो भाई, हेलो बच्चा जी। आ रहा है जी क्यों? हम तो आराम से यहाँ। ये को बैक रिवर्स कर सकते हैं हम लोग क्या? कर सकते हैं रिवर्स। हमने ना अब उधर जाना, उस साइड पे उधर। देखते हैं, रिवर्स कर रही है जरा बोट का हम लोग। हेलो लेट्स गो। हाँ आगे को चलाएं। फुल फास्ट इतना प्रेशर बन रहा है, थक गया तकरीबन मैं। फाइनली कर चुके हैं बोटिंग से, बहुत थके हुए। अब ये थोड़ा एंजॉय कर रहे हैं इनके साथ। हम लोग ना जा रहे हैं झूलों की साइड की तरफ, वहाँ ना के करते हैं फन। लेट्स गो। वो हमारी विशाल और मैं चढ़ने का हूँ उस वाले झूले पे। मम्मा मैं भी चढ़ती, आपने मेरी चाची को भेज दी। Ayan. मम्मा मेरी तरह नहीं। Once again. Once again?
तो लग रही थी लेकिन मैं से गिरने का कैसे करा मैं गिरा ना Your grip should be strong. That's it. एक हो गया वन डन बस जंप करने खत्म हुआ मैं भी जंप It's fun. ऐसे का डांस कीजिए इस बार मैं कह रहा हूँ कुछ करवा के आऊंगा मम्मी सीखी नाउ Jump. Come on. That's it. Mane, you wanna try? दियो दियो चलो जाओ. चलो करो करो यार कीड़ा बटा हुआ है किसी होता उड़ जाएगा. का शू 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 शू. क्या गिरे बैठे हुए कौन से बॉल मॉन्स्टर्स है इधर मनाल दूर है. मुझे डर लगता है सब देखे तुम्हें कमान मनाल. फिर मैं जाऊँ. ठीक है बाय बाय जा रहा हूँ जल्दी करो ठीक है कमान मनाल जाती हो. उस पे चढ़ जाओ. वो छोटा है ये ऊंचा है. बाय गाइस बाय बाय मना मैं बाकी पकड़ लूंगी गिरी तो. नहीं नहीं गिरती तुम. चलो चलो. फ्यू मिनट्स लेटर अभी यहीं अटकी हुई है चलो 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 इतनी ज़्यादा है मट्टी काफ़ी ज़्यादा है एक पे आता कुछ नहीं चलो इनफ आ जाओ. यहाँ से उतर आना. मैं तुम्हें यहाँ से पकड़ती हूँ. आओ मेरे आ जाओ. आ जाओ मुझे डर जाओ जाओ जाओ. आ जाओ. आ जाओ आ जाओ कैसे आदमी घुटनों के साथ चलती चली जाओ. चलती चली जाओ इस तरफ. उधर नहीं पकड़ जी लो. डर लग रहा है पापा मैं पकड़ नीचे गिर जाएंगे नीचे आ जाओ नीचे आ जाओ इधर. ये के पास गिर दो तुम इस तरफ आओ. और इसी का आ गया. अच्छा एक काम करो. यहाँ आ जाओ आ जाओ इस पे बैठो. टांगे लटका के भाई की तरफ. बस ग्रिप कभी पूरी होनी चाहिए. स्लिप भी हो जाओगी तो हाथ है ना. पापा को बताऊंगी आप मुझे तंग करो आ जाओ आ जाओ That's it. पकड़े जी नहीं गिरती अब मैं तुम्हें कैसे पकड़ूं? मैं तुम्हें कैसे पकड़ूं? नीचे आओ. चलो, नीचे आओ. आओ आओ. बस बस वो पे. क्या मुझे पकड़े ना clapping hope you like the video if you like the video hit that like button subscribe to my channel for more videos so मिलते हैं अगली वीडियो में अल्लाह हाफिज़